हेलो, नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का स्वागत करता हूं स्टडी विद हैप्पीनेस के इस नए वीडियो में। और आज जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया था कि हम मैथ की सीरीज चालू कर रहे हैं, उसमें ये मैथ ट्रिक का ये जो है हमारा सेकंड पार्ट है। इसमें देखिए मैंने औसत की एक बहुत अच्छी ट्रिक ली है। देखिए इसे सॉल्व करेंगे, वैसे नॉर्मल तरीके से करेंगे तो थोड़ा टाइम लगेगा, मैं इसे आपको अलग तरीके से बताता हूँ। इसमें क्वेश्चन ये है कि एक कक्षा के 24 छात्रों का औसत भार जो है वो 35 है। यदि टीचर का भी इंक्लूड कर लिया जाए तो औसत भार जो है वो 400 ग्राम की वृद्धि हो जाती है। तो अध्यापक का भार ज्ञात कीजिए। देखिए औसत भार का मतलब ये होता है कि अगर 24 छात्र हैं तो प्रत्येक का भार जो है उसमें 35 kg हो जाएगा। औसत भार का मतलब यही होता है, ठीक है। अब बात यह है कि एक पर्सन और इंक्लूड कर दिया उसमें, यानी कि 25 किलो कर दिए, तो उन्होंने ये कहा कि 400 ग्राम की वृद्धि हो जाएगी। अब देखिए जिस तरीके से ये औसत 35 सभी का है तो टीचर का भी 35 ही होगा, ठीक है। अब उसके बाद हुआ ये कि 25 के आने से 400 की वृद्धि हो गई। तो आप 25 में अगर 400 की गुणा कर देंगे तो ये हो जाएगा 5 चौक 20, यानी कि 20 kg और हो जाएगा, और इसका आंसर हो जाएगा 55 kg। इसका आंसर हो जाएगा डी। देखिए करा कैसा है, बिल्कुल सिंपल तरीका है। आप ये देखिए औसत का मतलब ये होता है कि आप इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर दें तो कोई फर्क ना पड़े। तो यानी कि 24 छात्र थे, 24 का अगर हम इक्वली करेंगे तो 35। अब जब टीचर को इंक्लूड करेंगे तो टीचर को भी तो 35 किलो मिलेगा, ठीक है। उसके बाद टीचर के ऐड होने से हुआ क्या कि सबका 400 ग्राम की वृद्धि हो गई। तो 400 ग्राम 24 में भी हुई और एक जो आया वो 25 में भी हुई। तो टोटल 400 की गुणा 25 से करेंगे तो 20 किलो ऐड हो जाएगा। तो जो हमारा आंसर होगा वो 55 kg होगा। मैं आशा करता हूँ कि आप सभी को ये समझ में आया होगा। और यदि आपको कोई भी प्रॉब्लम है इस तरीके के सवाल में तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में भेजें, मैं आपको उसका सॉल्यूशन बताऊंगा। तो इसलिए जो है इसी तरीके के और भी सवाल औसत के या और भी जो ट्रिकें हैं जिससे कि आप सवाल बहुत शॉर्ट कर सकते हैं, मैं आपको समय समय पर बताता रहूंगा। आप हमारे साथ जुड़े रहिए, इस वीडियो को शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपने ये वीडियो देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।